नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल साईं होमियो में। दोस्तों, जिस तरह का मौसम आजकल चल रहा है, इस मौसम में अक्सर नज़ला, जुकाम, खांसी, फ्लू आदि हो जाते हैं। इनसे बचाव करने के लिए एक सुंदर काढ़ा जिसका निर्माण दिव्य फार्मेसी हरिद्वार ने किया है, उसके बारे में मैं आपको अवगत कराना चाहता हूँ। साथियों, उस काढ़े का नाम है दिव्य सवासारी क्वाथ। इस क्वाथ में अनेक जड़ी बूटियां, लगभग 16 जड़ी बूटियों का मिश्रण है, जो मनुष्य के पूरे श्वसन तंत्र को स्वस्थ बनाती है तथा इस तरह की होने वाली बीमारियों से बचाती है, जो कि बरसात के सीजन में अक्सर हो जाया करती हैं, जिनका उल्लेख मैंने ऊपर किया है। ये क्वाथ दोस्तों, इस क्वाथ में जो जड़ी बूटियां हैं वो इस प्रकार हैं: मुलेठी, कटीली छोटी, काला बासा, सफेद बासा, बनफसा, तुलसी देसी, पीपली छोटी, दालचीनी, लवंग, सौंठ, तेजपत्र, भारंगी, लिसोड़ा, अमलतास, बनफसा तथा धतूरा। ये जिस अनुपात में होनी चाहिए उसी अनुपात में तैयार की गई हैं। और इस काढ़े की सेवन विधि के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप इसे 5 से 10 ग्राम क्वाथ लेकर 400 मिलीलीटर पानी में पका लें। जब 100 मिलीमीटर रह जाए तो उसे छानकर और ठंडा कर कर सुबह नाश्ते से पहले खाली पेट पिएं और उसके आधे या 1 घंटे बाद आप नाश्ता करें। शाम को पुनः इसी विधि से क्वाथ बनाकर भोजन से आधा घंटा या 1 घंटा पहले पिएं और उसके बाद भोजन करें। इस काढ़े को लेते रहने से आप पूरे सीजन स्वस्थ रहेंगे और आपको श्वसन तंत्र संबंधित कोई भी बीमारी न हो पाएगी। इस काढ़े का मूल्य 50 रुपये है और 50 ग्राम में, और ये 100 ग्राम का पैकेट 50 रुपये में है। आप इसका उपयोग कर सकते हैं और यदि उपयोग अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर कीजिए, और यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए तथा हमारे चैनल साईं होमियो को सब्सक्राइब कीजिए। आपके स्वास्थ्य के लिए हम फिर मिलेंगे।